हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू आवर किचन। आज मैं आपको दिखाने जा रही हूँ कैसे बनाएंगे चिकन चिली। तो इसके लिए हमको 2 टमाटर पिसे हुए बारीक पिसे हुए, 3 ऑनियन बारीक पिसा हुआ और कोरिएंडर और आधी शिमला मिर्ची और एक लेमन जो हम चिकन के ऊपर स्प्रिंकल करेंगे जिससे चिकन को थोड़ा खट्टापन से आ जाए। तो पहले हम कढ़ाई को गरम करेंगे और इसमें 2 से 3 चम्मच तेल डालेंगे। तेल गरम हो चुका है। अब हम इसमें हमारा तेल गरम हो चुका है। अब इसमें हम ऑनियन डालेंगे और इसके साथ कोरिएंडर भी डालेंगे। इसको हम चलाएंगे गोल्डन ब्राउन होने तक। गैस की फ्लेम को हाई रखेंगे। बहुत ही इजी है, झटपट सी बन जाएगी आधे घंटे में। फ्रेंड्स, ऑनियन गोल्डन ब्राउन होने तक हमें इसको चलाते रहना चाहिए। इसको हम अभी ढक्कन लगाएंगे ताकि ये जल्दी से पक जाए। और 2-3 मिनट के लिए छोड़ देंगे। फ्रेंड, हम इसको बीच बीच में चलाते रहेंगे। अभी पक चुका है हमारा, थोड़ा गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब हम शिमला मिर्च ऐड करेंगे और फिर से इसको चलाते रहेंगे मिक्स करके ऑनियन के साथ। फ्रेंड्स, ये हमारा पक चुका है। अब इसको हम इसमें हमारा पिसा हुआ बारीक टमाटर ऐड करेंगे। शिमला मिर्च ऐड करने से ज़्यादा अच्छी खुशबू और टेस्ट भी आती है। हम इस तरह से मिक्स करेंगे और 1 मिनट के लिए फिर से ढक्कन लगाएंगे। तो ये अब हमारा पक चुका है। अब इसको हमने जो मैरिनेट किया हुआ चिकन है वो ऐड करेंगे इसमें। ये चिकन मैंने आधा घंटे पहले मैरिनेट कर रखा था, आधा या 1 घंटे पहले। इसमें मैंने कोरिएंडर, जीरा, कोरिएंडर और जिंजर गार्लिक मिक्स करके पेस्ट लगाया है। अब इसको मैं इसमें ऐड करूँगी। फ्रेंड्स, आप अपने हिसाब के बराबर चिकन ले सकते हो और जितना क्वांटिटी चिकन है उस क्वांटिटी के बराबर आपका ऑनियन और टमाटर होना चाहिए। जितना ज़्यादा आप ऑनियन और टमाटर, कोरिएंडर ये चीज़ें डालेंगे उतना ज़्यादा आपकी चिली टेस्टी बनेगी। ये बहुत ही अच्छी तरह से मिक्स करिएगा। अब हम इसमें हमारे मसाले ऐड करेंगे। पहले हम इसमें रेड चिली डालेंगे, 1 आधा चम्मच, और जितना आपको स्पाइसी लगे उतनी अपने हिसाब से डालिएगा। मैंने 1 चम्मच यूज़ किया है। फिर हम टर्मरिक पाउडर डालेंगे 1 और आधा चम्मच। फिर गरम मसाला फ्रेंड्स, मैं आपको एडवाइस दूंगी कि ज़्यादा से ज़्यादा सूर्या मसाला यूज़ करिए। ये बहुत ही टेस्टी और स्पाइसी भी होता है। इससे टेस्ट भी बहुत ज़्यादा अच्छी आती है और आपका डिश भी बहुत ही अच्छा लगता
अच्छा टेस्ट आता है डिश को भी। और स्वाद अनुसार थोड़ा नमक। इसको हम सारी चीज़ों को मसाले के साथ चिकन को मिक्स करेंगे। दिखने को भी बहुत ही अच्छा और स्पाइसी लगता है फ्रेंड्स। आप इसको चपाती के साथ एंजॉय कर सकते हो। आप चाहे तो आपको जितना चाहिए उतना आप पतला बना सकते हो या ड्राई भी रख सकते हो, आपकी मर्जी, आपका विश है। अब इसको ग्रेवी में भी पानी डाल के ज़्यादा ग्रेवी पतली भी बना सकते हो या ड्राई भी ऐसे ही खा सकते हो। मैं थोड़ी पतली बनाऊंगी, मतलब मीडियम बनाऊंगी। आप मीडियम भी बना सकते हो, जैसी आपकी इच्छा। थोड़ा गरम मसाला और डालती हूँ। चिकन को थोड़ा बॉईल आने के लिए पानी डालेंगे। देखो फ्रेंड्स, अब इसको थोड़ा बॉईल आने के लिए छोड़ देंगे। इसके ऊपर ढक्कन लगाएंगे। इसकी फ्लेम को हाई रखेंगे। ये देखिए हमारी चिली को गुलगुला आ रहा है। अब इसमें हम ये लेमन थोड़ा निचोड़ देंगे, लेकिन याद रखिएगा कि लेमन निचोड़ते समय आप लेमन की सीड्स ज़रूर निकालिएगा, नहीं तो अंदर गिर जाएगी। थोड़ा आधा सा चुटकी भर सा लेमन जूस, ताकि चिकन को थोड़ा खट्टापन सा आ जाए। थोड़ा हल्का सा हिला देना। ठीक, अभी तक हमारा चिकन पका नहीं है। थोड़े पकने के लिए, हम जल्दी पकने के लिए इसको ढक के रखेंगे। देखो फ्रेंड्स, हमारी चिली ऑलरेडी पक गई है और कितना अच्छा कलर आ गया है इसको। इसमें कोई फ्लेवर्ड कलर भी ऐड नहीं किया है, सिर्फ मसाले ही ऐड किए हैं। अब इसमें हम चिकन हमारा पक गया है पूरी तरह से, तो हम इस पर थोड़ा कोरिएंडर स्प्रिंकल करेंगे और इसको फ्राई करेंगे। तो ये रही हमारी रेसिपी बनके रेडी है। चिकन चिली बन के रेडी है। आप इसको चपाती के साथ अपने परिवार के साथ एंजॉय कर सकते हैं। थैंक यू। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और शेयर भी करिएगा और लाइक बटन पे क्लिक भी करिएगा। थैंक यू।